अस्सलाम वालेकुम भाई कैसा है वालेकुम सलाम ठीक है तो अब कब है या इमारत में इधर आया दस दिन हो गया विजिट पे है हाँ कितना खुश है खर्चा हुआ आने का अस्सी नब्बे हज़ार रुपये खर्चा हुआ अस्सी नब्बे हज़ार रुपये खर्च हुआ लेकिन एजेंसी ने आया कोई इस्तेजार से या से आया नहीं नहीं एजेंट से आया मुल्क के आने का पहले तनहा कितने देने का बोला वो ओ, दो हजार तक बोला मिलेगा स्टार्टिंग स्टार्टिंग अभी दस दिन आया अब काम का पैसा दिया नहीं दिया नहीं दिया वो लोग क्या बोलते हैं पैसा जब तक तालीम करेंगे पैसा नहीं मिलेगा लेकिन तालीम हो जाएगा तो पैसा बारह सौ देगा बारह सौ रूपये और मुल्क में बोला अठारह सौ तो अभी आप किधर जा रहा अभी मैं जा रहा हूँ मुंबई বললুক যারা অপরাধ এক লক্ষ টাকা খরচ করে সে আমার হতে এসেছে এখন আজকে দেশে চলে যাবে দশ দিন হল তো যারা এজেন্সি কিংবা দালালের মাধ্যমে আরব দেশে আসেন কখনও কীভাবে আসবেন না সে বাইটি আজকে চলে যাচ্ছে দেশে এটা হচ্ছে একটা আনাইনের বাস স্টপ এখানে সে আবুধাবি থেকে আসে তো আমার সঙ্গে দেখা হয় কিন্তু তার এই কষ্ট দুঃখ দেখে নিজের কাছেও খারাপ লাগলো তো तो जो भाई मुल्क से आदमी लोग आता है दलाल का कोई इधर रिलेशन है तो आओ दोस्त है तो आओ वैसे एजेंट के जरिए से बताओ कोई इस्तेदार है तो आओ दलाल को बोलेगा अच्छा काम मिलते पोषण दिया जाए वो काली लालच देते उधर इधर कुछ भी नहीं झूठ बोलते झूठ बोलते हैं उधर झूठ बोलते खाली और आने तो आने का तो, तो कोई रिश्तेदार

स्वप्न पूरण आशा आसल तो अब आया इधर बहुत खुश से अब अच्छा से पैसा कमाने का आ, लेकिन इधर आया तो पैसा तो नहीं मिलेगा इसलिए जा रहा हूँ लेकिन दिल बहुत सही हो गया हाँ आके कुछ फायदा नहीं है पूरा टेंशन है सब पूरा टेंशन हो जाएगा इससे तो तो अच्छा हो जिधर रहो उधर रहो अच्छा रहोगे तो देखूँ ओनर हो तो चाहे लाकिस बैग আর এখানে বাস স্টপে দীর্ঘ অনেকক্ষণ বসে আসে হয়তোবা কিছুক্ষণ পর সে এয়ারপোর্টের উদ্দেশ্যে রওনা হবে তখন দেশে চলে যাবে তো সকলের জন্য একটা মেসেজ যারা দেশ থেকে আসবেন কিংবা কাজ না শিখে কিংবা দালালের মাধ্যমে আরও দেশে আসবেন না